क्यों, क्या ख्याल है सेठ जी? सोने की चिड़िया है प्यारे, कब तक उतरेगी तुम्हारे जाल में? सोने की चिड़िया को पहले मोती चुकाने पड़ते हैं सेठ जी। कुछ माल वाल ढीला कीजिए। पहले अपने माल के तो जलवे दिखाओ। कहते थे बहुत ही अच्छा नाचती। रामदयाल जी, आप हुक्म कीजिए, इंदर सभा लगा दूंगा। मदन, जस्ट अ मिनट स्वीटहार्ट। माल ऑफिस से ले जाना। थैंक यू।